things will change now. Things are going to get a bit more complex. I repeat, I always felt and I always tell you, please do jhagda with concept. Okay? Yehi concepts hai. Ab ye concept hai. Because you will be tested on your concepts. That is for sure. All competitive persons will test you only on concepts. How you are able to grab the understanding of the subject right and apply that knowledge rightly. My point is very simple here, is that, but it is going to be a bit more complex. Point is simple. Sir, ऐसा rule है क्या कि body अगर गोल गोल घूमेगा तो उसका velocity constant ही होना चाहिए? नहीं. Velocity constant मतलब value. Whenever I speak velocity constant, it means value. Sir, ऐसा नहीं हो सकता. क्या नहीं हो सकता? Sir, can it be like this? What? What can it be like this? Can it be like this? Like this what? Sir, like this a body is moving. Okay. And यहाँ पे velocity is 0. यहाँ पे velocity is 10. And यहाँ पे velocity is 20. Oh. Means, बच्चा, you are trying to tell me, body के journey में, दो चीजें हो रही है. सर्कुलर हो रहा है और एंगल तो बदल रहा है बट वैल्यू भी बदल रहा है. मींस इन शॉर्ट सर्कुलर मोशन विथ वेरिएबल स्पीड. कैन आई कॉल लाइक दिस सर्कुलर मोशन विथ वेरिएबल स्पीड. Can we have this kind of situation? Guarantee pe we can have this kind of situation. Guarantee pe we can have this type of situation where circular motion with variable speed. ऐसा थोड़ी जो rule book में लिखा है कि ये गोल जाएगा तो velocity का value same ही रहना है. Velocity का value change भी हो सकता है. अरे रे रे, तो फिर तो घपला है. तो फिर क्या करने का? Then the question is, sir, अभी क्या करेंगे? Now what to do? For what? Then you will ask me, sir, किसके लिए क्या करना है भाई? किसके लिए क्या करना है? मैं बोलूंगा, भाई मेरे को अब acceleration चाहिए. तो कैसे निकालेगा? क्योंकि अब दो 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 चीजें आएगी. Why will there be two things? There will be two things because एक तो गोल गोल घूम रहा है, उसमें भी velocity बढ़ रहा है. तो दो चीजें आएगी. पहली चीज सेंट्रीपिटल आना है क्योंकि ये रूल है. क्योंकि गोल घुमा, द मोमेंट गोल घुमा सेंट्रीपिटल आया. नो डाउट ओवर इट. द मोमेंट गोल घुमा सेंट्रीपिटल आया. बट सेंट्रीपिटल के साथ वैल्यू भी तो इंक्रीज हो रहा है. उसका क्या? आई रिपीट, सेंट्रीपिटल के साथ वैल्यू भी तो इंक्रीज कर रहा है. उसका क्या? तो एक और एक्सेलरेशन आएगा. उसको हम बोलेंगे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन. Whenever this situation we have, we get two acceleration. First, we get centripetal acceleration. You know the formula. Just now we derived. I repeat slowly. Whenever circular motion is variable, two type of acceleration will come into picture. One is centripetal acceleration, which is given by the formula AC, which is written as V square by R. और ओमेगा स्क्वायर आर, जिस इज जस्ट नाउ वी डिराइव. एंड वन मोर एक्सेलरेशन विल कम इनटू पिक्चर, दैट इज कॉल्ड एज टेंजेंशियल एक्सेलरेशन. ओके, एंड दैट इज गिवन बाय वीटी. दैट इज सॉरी एटी. टेंजेंट एक्सेलरेशन इज गिवन बाय एटी. व्हाट इज द फॉर्मूला? आई विल टेल नाउ. लेट मी शो द डायग्राम हाउ दे विल लुक. एंड दोनों के बीच में एंगल क्या है? Things will get complex now. So once again, sir is repeating. What sir is repeating once again? Whenever there is, third time I'm repeating, whenever there is variable speed, we'll have two type of acceleration. One is centripetal acceleration, and you know the direction. What is the direction of centripetal acceleration? Let me draw. Suppose this is a circular motion. In this circular motion, this is the center O, ... R. Okay, so ... R, random point, ... R. So you know this is the disha of centripetal acceleration. Do you agree? Bacha, do you agree?
दिस इज द दिशा ऑफ सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, हा या ना? बिकॉज द डेफिनेशन क्लियरली सेज अलोंग द रेडियस, बिकॉज द डेफिनेशन क्लियरली सेज अलोंग द रेडियस टुवर्ड्स द सेंटर एंड टेंजेंशियल एक्सेलरेशन इज अलोंग द टेंजेंट. नाम में ही टेंजेंट है, मतलब ये एक्सेलरेशन ऐसा, ये आएगा ए टेंजेंशियल. ओ हो, मतलब वेन एवर स्पीड इज वेरिएबल दोन एक्सेलरेशन आएगा, एक सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन और एक एक्सेलरेशन जो वैल्यू बढ़ा रहा है, एक बढ़ाने वाले वैल्यू का एक्सेलरेशन. बट वैल्यू बढ़ा ना, हा जीरो का, आई जस्ट टोल्ड यू, जीरो का 10 हुआ, 10 का 20 हुआ, 20 का 30 हुआ. कभी भी सर्क्यूलर मोशन में वैल्यू बढ़ेगा तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी आएगा. ओके, तो आई विल आस्क यू अ क्वेश्चन, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब नहीं आएगा? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब नहीं आएगा? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब नहीं आएगा? जब वेलोसिटी यूनिफॉर्म होगा वैल्यू वाइज. तू समझा? तू लगता है तू पकड़ लिया कॉन्सेप्ट को, तू एकदम अच्छे से कॉन्सेप्ट को पकड़ लिया. ये है कॉन्सेप्ट, झगड़ा ये करना है, झगड़ा एंगल का नहीं करना है, झगड़ा ये करना है. करेक्ट. तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब पिक्चर में नहीं आएगा? व्हेन द वेलोसिटी इज यूनिफॉर्म. अब तू बोल पोस्टर में देख के तो दो एक्सेलरेशन है, बट मुझे चाहिए एक ही एक्सेलरेशन, नेट एक्सेलरेशन ए नेट. तो क्या करेगा? यही तो बुद्धि है, यही तो कॉन्सेप्ट है. मुझे नेट एक्सेलरेशन चाहिए तो मुझे क्या करना चाहिए? देखेंगे तो कितना ब्रेन अप्लाई कर रहा है. दो महीना मेरे क्लासेस बैठा है, अब नेट एक्सेलरेशन कैसे निकालेगा? कौन सा नॉलेज यूज करेगा? अभी ये तेरा टेस्ट ऑफ ब्रेन है, ये रियली एक टेस्ट ऑफ ब्रेन है. हाउ मच यू आर विथ अस फॉर 2 मंथ्स, यू कैन अंडरस्टैंड द सब्जेक्ट, दिस इज अ टेस्ट ऑफ योर ब्रेन. 3 पीपल आंसर्ड इट करेक्ट, एकदम परफेक्ट बोला सर. एड द 2 वेक्टर्स एंड यूज एंगल 90 डिग्री. तो सर एंगल 90 है दोनों के बीच में, नो डाउट ओवर इट. हाँ, तो रिजल्टेंट का फॉर्मूला आपने सिखाया है, ए सेंट्रीपिटल का स्क्वायर प्लस ए टेंजेंशियल का स्क्वायर. बोल आया ना वेक्टर का फील? बोल आया ना वेक्टर का फील? मैंने तभी बोला था एंगल 90 है तो रट ले. आया ना वेक्टर का फील? मैंने तभी बोला था एंगल 90 है तो रट ले, स्क्वायर करके रूट ले ले, है ना, स्क्वायर करके रूट ले ले. सर सब बढ़िया है, बट अभी तक ये क्वेश्चन आंसर नहीं किया. सर सब बढ़िया है, अभी तक ये क्वेश्चन आंसर नहीं किया. क्या सर इसका फॉर्मूला क्या? कौन बोल सकता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ऑफ द टेंजेंट का फॉर्मूला क्या होगा? ए इज इक्वल टू डैश. कौन बोल सकता है ए इज इक्वल टू डैश का फॉर्मूला क्या आएगा? ए इज इक्वल टू डैश. चलो आंसर रॉन्ग आ रहे चैट बॉक्स में. वी स्क्वायर बाई टी कैसा आएगा? क्या बात करता है, लीनियर वेलोसिटी हो रहा है गधेड़े, लीनियर वेलोसिटी हो रहा है. ये सर्क्यूलर वेलोसिटी है, ये लीनियर मत बोलना गधे, लीनियर बोल रहा है बच्चा. वी बोल रहा है मेरे को, वी एक्सेलरेशन इज वेलोसिटी इनटू टाइम बोल रहा है मेरे को, वेलोसिटी अपॉन टाइम बोल रहा है पागल. वो लीनियर है, तू गलत बोल रहा है सब. लीनियर क्यों बोलता है उसको? लीनियर नहीं बोलने का, ये गोल है. आर अल्फा आया फील? फील आया नहीं आया? इसीलिए तो पढ़ाया था तुझे स्टार्टिंग के क्लासेस में. ये एंगुलर है भाई, एंगल आना चाहिए. ये एंगुलर है भाई, इसमें एंगल आना चाहिए. आर अल्फा है. वी बाई टी नहीं आता है, वी बाई टी लीनियर के लिए. तुझे समझ में आ रहा है कि नहीं मैं क्या बोल रहा हूं? लीनियर और एंगुलर गधे, ये लीनियर है, ये गोल एंगुलर है गधेड़े. तू इसका फॉर्मूला बोल रहा है मेरे को, एक्सेलरेशन इज वेलोसिटी अपॉन टाइम, इडियट. वो लीनियर का है. तो अभी तक तेरे बुद्धि में जा रही है कि नहीं जा रही है? बोल भाई, बोल. अबे बोल, हाँ या ना तो बोल. अबे कॉन्सेप्ट गलत, ये सब गलत कॉन्सेप्ट बना रहा है तू. ये इसी के ऊपर तो झगड़ा करना, इसी के ऊपर झगड़ा करना चाहिए, ये क्लियर होना चाहिए.
साले लीनियर है तो वी बाई टी आएगा, सर्कुलर है तो टेंजेंशियल का सर्कुलर आर अल्फा आएगा, तो इधर क्या आएगा, इधर आएगा सेंटीमीटर ओमेगा स्क्वायर आर प्लस आर अल्फा का स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर आर, ओमेगा स्क्वायर आर लिख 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 ओमेगा स्क्वायर आर लिख गया, लिख लिख ओमेगा स्क्वायर आर का स्क्वायर गया नहीं गया, नेट एक्सेलरेशन परफेक्ट कॉन्सेप्ट बचा कॉन्सेप्ट क्रिएशन दिमाग में एकदम परफेक्ट ना, कोई गलत कॉन्सेप्ट बनाएगा नहीं ना तू, अब गया नहीं गया, हाया ना तो बोल, हाया ना तो बोल।